was a time, not long ago, when most people thought that blind people could never learn to read. People thought that the only way to read was to look at words with one's eyes. A young French boy named Louis Braille thought differently. Blind from the age of 3, young Louis desperately wanted to read, and he was determined to find a way of doing this for himself and for all other blind people. This story begins about 200 years ago. Louis Braille was born in 1809 in a small village near Paris. His father made leather goods to sell to other villagers. Louis's father often used sharp tools to cut and punch holes in the leather. One day, while playing with one of his father's sharp tools, Louis's hand slipped and he accidentally poked one of his eyes. At first, the injury didn't seem serious, but then the wound became infected. A few days later, young Louis lost sight in both his eyes. The first few days after becoming blind were very hard. But as the days went by, Louis learned to adapt and tried to lead an otherwise normal life. He went to school with all his friends and did well in his studies. As he grew older, he realized that the small school he attended did not have the special facilities he needed. He heard of a school in Paris that was especially for blind students. Louis joined this school to get a good education. All along, Louis felt that there must be a way for blind people to read as quickly and as easily as a person who can see. He thought about ways of doing this. One day, somebody at Louis's school heard about an alphabet code that was being used by the French army. The alphabet code was made up of small dots and dashes. These dots and dashes were raised up off the paper and could be read simply by running one's fingers over them. Louis studied the code and tried it out. It was interesting, but was still slow and difficult to read. The dashes took up a lot of space on a page. Each page could only hold one or two sentences. Louis knew that he could improve this alphabet in some way, perhaps by removing the dashes. On his next vacation at home, Louis began to think about how he could make the system of dots and dashes simple. As he sat there in his father's leather shop, the idea came to him in a flash. The very tool which had caused him to go blind could be used to make a raised dot alphabet that would enable him to read. The next few days he spent working on an alphabet made up entirely of 6 dots. The position of the different dots would represent the different letters of the alphabet. Louis used the tool to punch out a sentence. He read it quickly from left to right. Everything made sense. It was a new system of reading by feeling with fingers, and it worked. From that day to this, people who are unable to see make use of this system for reading. Named after its inventor, this is called Braille. Braille has changed the lives of blind people all over the world. A better system of reading than Braille is yet to be invented. Student, already animation story आप लोग देख चुके हैं, but वो English में है, इसलिए मैं आज आपको हिंदी में translate करके बता रही हूँ. तो सबसे पहले यू कैन सी हियर 4 फोटोग्राफ्स ऑफ 4 ग्रेट पर्सन्स वेयर देयर. दिस वन ऑफ जॉन मिल्टन. जॉन मिल्टन एक्चुअली एक इंग्लिश पोएट थे. पैराडाइज लॉस्ट नाम की जो उनकी पोएट्री थी बहुत फेमस थी. वो भी ब्लाइंड है. वेद मेहता. वेद मेहता इज इंडियन राइटर. ही इज ऑल्सो ब्लाइंड. Helen Keller. Helen Keller, she is also deaf and blind also. And she was the first lady who completed her bachelor degree of art. And then the last one, Steve Wonder. Steve Wonder is an American musician who is also blind. Now this story is, of course, the story is of a Louis Braille. Previously
जो पीपल थे उन लोगों का कहना था कि जो ब्लाइंड लोग होते हैं वो रीड नहीं कर सकते हैं, लेकिन अपना जो लुई है उसका ये मानना नहीं था कि किसी को आंखें नहीं है तो वो रीड नहीं कर सकते, ऐसे कुछ नहीं होता है। ये जो स्टोरी है ये बिगिंस होती है 200 साल पहले, जब लुई का पेरिस में जन्म हुआ था। तो लुई का जब जन्म हुआ तब वो ब्लाइंड नहीं थे। वो एक दिन एज यूजुअल जैसे बच्चे होते हैं वैसे बच्चे थे। फिर वो जब 3 साल के थे तो उनके पापा जो है वो उनके पापा शूज़ को पंच करने का काम, जो आप लोगों को पता होगा कि चांभार जो होता है वो जो काम करते हैं शूज़ बनाने का, लाइक दैट वन उनका प्रोफेशन था। तो वो कर रहे थे और करते समय ये 3 साल के लुई वहाँ पे गए। उन्होंने देखा कि अपने फादर जो है वो बहुत सारे शार्प जो रहते हैं वो टूल्स को यूज़ करके अपना काम कर रहे हैं। वो देख पापा उनके वहाँ से चले गए और वहाँ पे जो टूल्स पड़े थे वो टूल्स को नेचुरली ये बच्चा देखने लगा, लुई जो है वो देखने लगा। देखते देखते वो अचानक से हाथ से उनके आँख में लग गया, एक आँख में लग गया। उनको डॉक्टर के पास लेके गए, वहाँ पे उनको रखा, एक आईज उनकी तब इंजर्ड थी। उसके बाद में थोड़े दिनों के बाद उनकी दूसरी आँख भी इंजर्ड हो गई और उसके बाद में वोंड इतना गहरी थी, जख्म इतना गहरा था कि उनकी दोनों आँखों का आई साइड चला गया। बट स्टिल ही वेंट इन द स्कूल, वो फिर भी स्कूल में जाते रहे, स्कूल में जाते पढ़ाई करते रहे और बाकी बच्चों के मुकाबले आंखें न होते हुए भी उनको बहुत अच्छे मार्क्स आते थे। पर उनको बाद में यह रियलाइज हुआ कि नहीं, ब्लाइंड बच्चों के लिए ये स्कूल फिर भी इनफ नहीं है, तो इसके लिए मुझे दूसरे स्कूल में जाना पड़ेगा जहाँ पे ब्लाइंड बच्चों के लिए सेपरेट कुछ तो फैसिलिटीज होगी ऐसे। और फिर उनको पेरिस के एक ब्लाइंड स्कूल के बारे में पता चला। वो वहाँ पे गए, वहाँ पे जाने के बाद उन्होंने देखा उनका मेथड था वो मेथड बहुत अच्छा था लेकिन फिर भी इतना इफेक्टिव नहीं था। फिर वहीं पे उन्होंने जर्मनी के जो आर्मी होती है फ्रेंच आर्मी उनके सिंबल्स देखे। जो सिंबल्स में उनको पता चला कि ये ऐसे सिंबल्स हैं जिसको मैं यूज़ अगर करूँगा तो नेचुरली उसको टच करने की ज़रूरत पड़ती है। वो फ्रेंच आर्मी के सिंबल्स को अगर उसको टच करने के बाद आपको एक अल्फ़ाबेट मिल जाता है तो हम भी वैसे अल्फ़ाबेट बनाएंगे ब्लाइंड लोगों के लिए, जो ब्लाइंड बच्चे उसको टच करने के बाद आराम से उसको रीड कर सकेगा। फिर उन्होंने क्या किया, व्हेन ही वेंट इन द पेरिस स्कूल में पढ़ते थे ना, वो दूसरे स्कूल में पढ़ते थे इस शहर के, तो वो जब घर गए वेकेशंस में हॉलीडेज में, फिर उन्होंने उनके पापा का जो उनके आँख में लगा था वही टूल उन्होंने लिया और उसी से उन्होंने पहले लेदर के ऊपर डॉट मारना शुरू कर दिया। तो कुछ डॉट वो छोटे 6 डॉट्स मारते थे, तो कुछ डॉट छोटे छोटे मारते थे और कुछ डॉट बड़े मारते थे, सो दैट इजीली ही विल गेट ए बी सी। फिर उनको पता चला कि ये अगर मैं जो फ्रेंच आर्मी की जो टेक्निक है सिंबल की वो करने जाऊँगा तो मुझे बहुत सारे पेजेस लगेंगे, तो इतना पेजेस नहीं लगना चाहिए मुझे, छोटे छोटे इसमें और कुछ इनोवेटिव कुछ आइडिया करना पड़ेगा। फिर उन्होंने फिर से स्टार्ट कर दिया और उन्होंने फिर से कुछ अलग तरीके से अपने डॉट्स मारना शुरू कर दिया 6 डॉट्स से। और फिर उन्होंने ऐसे ABC ऐसे इन्होंने डॉट्स मार के जो ब्लाइंड लोगों के लिए ABC ऐसे फॉन्ट बनाए जो इजीली बच्चों को पढ़ाने के बाद ब्लाइंड बच्चे इजीली वो अल्फाबेट और उसके लिए ज़्यादा पेज भी लगेंगे नहीं, एक लाइन में वो मिनिमम मैक्सिमम 2-3 वर्ड्स लिख सकते हैं, इतना उन्होंने इन्वेंशन कर दिया था। तभी से ये जो है ब्रेल जो स्क्रिप्ट है ब्लाइंड लोगों के लिए वो यूज़ करना शुरू कर दिया। आई थिंक स्टूडेंट इफ़ यू लाइक इट
प्लीज लाइक इट एंड ऑफ कोर्स सब्सक्राइब इट. थैंक यू वॉचिंग माई वीडियो. थैंक